तो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सभी लोग। मैं फिर से आज को अपनी एक नई यूट्यूब वीडियो के साथ, और आज की जो वीडियो है बड़ी कमाल की होने वाली है। जी फ्रेंड्स, बहुत ही कमाल की होने वाली है। तो फटाफट से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक कर दो, और अगर ऐसी नई अच्छी वीडियो चाहिए तो सब्सक्राइब कर ही दो। तो गाइस, आज की जो वीडियो है बड़ी कमाल की है। जो टॉपिक है वो भी बड़े कमाल का है। तो गाइस, आज का जो टॉपिक है वो है हमारा एक LG वॉशिंग मशीन के ऊपर, जो कि 9 kg में है। जी फ्रेंड्स, 9 kg में है LG की वॉशिंग मशीन, जिसमें आप अपने डबल बेड साइज ब्लैंकेट भी आराम से वॉश कर सकते हो। गाइस, 9 kg की है, बहुत ही अच्छी। आप अपने डबल बेड साइज ब्लैंकेट उसमें आराम से वॉश कर सकते हैं। एंड सबसे बड़ी बात कि वो LG कंपनी की है। जी गाइस, LG कंपनी के। तो मैं जब तक आपको प्रीव्यू दिखाता हूँ उससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक कर दो। तो चलो गाइस, फटाफट से उसका प्रीव्यू देखते हैं। हमारी वॉशिंग मशीन की कलेक्शन है, हम इनको नेक्स्ट वीडियो में दिखाएंगे, लेकिन जिसके बारे में आज बात की है पहले हम उसे देख लेते हैं। तो गाइस, ये है LG की 5 स्टार 9 kg वॉशिंग मशीन, जिसकी 5 ईयर वारंटी है मोटर की। ये देखो गाइस, 9 kg रोलर जेट 9 kg। और ये देखो गाइस, इसमें हमने ब्लैंकेट भी डाला हुआ है। आप इसमें आराम से वॉश कर सकते हो, डबल बेड साइज ब्लैंकेट को भी, क्योंकि ये बहुत ही, इसका जो स्पेस है बहुत ही अच्छा है। ये देखो गाइस, मैं आपको खोल कर दिखा रहा हूँ इसे। ये देखो, ऐसी बात नहीं है, LG कंपनी भी अच्छी है। और ये देखो गाइस, ये रेड रेपल है, इसके अंदर चूहा वूहा नहीं जा सकता। ये बैक साइड तो कुछ ऐसी दिखती है। इसका वॉश टाइमर, वॉश सेलेक्टर, ड्रेन सेलेक्टर एंड स्पिन टाइमर। गाइस, ये बजर वाली है। एंड 9 kg है। फाइव स्टार है एंड LG कंपनी की है। तो चलो गाइस, अभी इसके बारे में जानते हैं। तो गाइस, कैसी लगी आप सभी को 9 kg LG की वॉशिंग मशीन। और इसमें मैंने आपको ब्लैंकेट भी डाल के दिखाया है। बड़ी ही अच्छी वॉशिंग मशीन है, आप इसको परचेज़ कर सकते हो। और अगर मेरी शॉप से परचेज़ करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं अपना इंस्टा अकाउंट का लिंक दे दूँगा। आप वहाँ जाइए, मुझे मैसेज कीजिए, तो मैं ऑब्वियसली आपको आंसर दूँगा और आपसे बात भी करूँगा। तो गाइस, चलिए वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं और मिलते हैं अगली वीडियो में। तो गाइस, वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।